गाइस, स्वागत है मेरे एक और नए वीडियो में। गाइस, एक और फिर से बैड न्यूज़ है कि मेरा एक और कबूतर का बच्चा मर गया, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं ये वाला। और गाइस, मैं बहुत कोशिश किया इसको बचाने का, पर नहीं बचा पाया। जो भी हो, जल्दी से जाके इस बच्चे को दफना के आते हैं। तो मैं फिर से छत पे आ चुका हूँ। चलिए हम आपको अपने बाकी कबूतर के नए जो बच्चे हुए हैं वो दिखा देते। ये है, और यहाँ पर भी देख सकते हैं, यहाँ पर दो बच्चा देख ही लिया आप लोग। मैं नीचे से जाके खाना लेके आ गया हूँ, क्योंकि इन लोग को बहुत ज्यादा शायद भूख लग चुका है, बहुत देर से मेरे पीछे पड़े हुए हैं। चलिए जल्दी से खाना भी डाल देते हैं। अरे भाई, ये लोग इतना ज्यादा भूखा है, आप लोग देख ही सकते हैं यार। खाना डालने के साथ यार ये लोग क्या कर रहा है, आप लोग देखिए। मेरे को आज देने में थोड़ा खाना देरी हो गया था, इसलिए ऐसा कर रहा है शायद। चलिए जल्दी से जाके ये लोग का पानी भी भर देते हैं। पुराना पानी इसको फेंक दिया, नया पानी जल्दी से भर के डाल दिया मैंने। ओके गाइस, बाय बाय। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट मिनी ब्लॉग में।